यह है हमारे पास Realme Buds 2 Neo। इस नेकबैंड में लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो इस ब्लूटूथ नेकबैंड को फोन से कनेक्ट करके रखा हुआ है वायरलेस 2 Neo। तो यहाँ पर देखिए जो साउंड है, साउंड को मैंने प्ले कर लिया है और फोन को मैं यहाँ पर साइड में रख देता हूँ। फोन का जो वॉल्यूम है ये मैंने फुल कर दिया है। और अब ये जो नेकबैंड है, इस नेकबैंड से भी जो वॉल्यूम है मैं इंक्रीज कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर फोन से भी साउंड को इंक्रीज कर दिया है और जो नेकबैंड है इससे भी साउंड को इंक्रीज कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो लेफ्ट स्पीकर है, इसका साउंड टेस्ट मैं आपको करके दिखाता हूँ। पहले लेफ्ट वाला जो स्पीकर है इसमें भी लो साउंड आ रही है, और इसके बाद इसका ये जो राइट स्पीकर है, यहाँ पर साउंड टेस्ट करते हैं। तो इसका ये जो राइट वाला स्पीकर है इसमें काफ़ी ज़्यादा लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। इस नेकबैंड में लो साउंड की प्रॉब्लम किस तरह से फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में आप यही सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर इन स्पीकर को रिपेयर करने के लिए पहले इसके ये जो रबर वाले टिप हैं, इन दोनों टिप को हमें रिमूव करना होगा। इनके स्पीकर्स पर ये जो ग्रिल लगी हुई है, इस ग्रिल पर काफ़ी ज़्यादा वैक्स जमा हो जाती है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर इस वैक्स के जमा होने के कारण ये जो स्पीकर्स हैं इनमें प्रॉपर साउंड बाहर नहीं आ पाती, इस कारण से इसमें लो साउंड की प्रॉब्लम आती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला जो स्पीकर है इस पर भी काफ़ी ज़्यादा वैक्स जमा हो गई है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। इन ग्रिल्स को हमें क्लीन करना है किसी भी एक ब्रश से। इन स्पीकर्स को क्लीन करने के लिए आप इस तरह का क्लीनर का यूज कर सकते हैं, पीसीबी क्लीनर का। और यदि आपके पास किसी भी प्रकार का पीसीबी क्लीनर नहीं है तो आप उसकी जगह जो बाइक में डलने वाला जो पेट्रोल होता है, आप उसका यूज भी इजीली कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये जो ग्रिल है, इस ग्रिल को क्लीन करना है पहले कुछ इस तरह से। देखिए और देखिए हमें ब्रश को ऊपर की साइड इस तरह से हिट करना है ताकि इसकी जो ग्रिल है, ग्रिल के अंदर के जो होल हैं वो खुल सके। उसके जो होल्स हैं वो यहाँ पर ओपन हो जाते हैं इस तरह से मारने पर। ये जो ब्रश है इसको और ऐसे ही इस वाले स्पीकर के भी हमको करना है, तो इस तरह से रब भी करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ग्रिल है, ग्रिल के होल अब यहाँ पर देखिए ओपन हो गए हैं। इसमें किसी भी प्रकार का जो बैक्स है वो नहीं जमा है, आप देख सकते हैं दोनों स्पीकर्स में। आप यहाँ देखिए इस तरह से आपको क्लीनिंग करना है। इसके जो दोनों ईयर टिप हैं ये मैं लगा देता हूँ। देखिए फोन का जो साउंड है वो प्ले कर लिया है। पहले ये जो राइट वाला स्पीकर है इसका साउंड टेस्ट करते हैं, जो कि काफ़ी लो साउंड इसमें आ रहा था। तो सुनिए आप यहाँ पर, तो काफ़ी लाउड साउंड आने लगा है। लेफ्ट वाले स्पीकर को टेस्ट करते हैं।